फैसलाबाद मंडी में ज़रूर आएँ। फैसलाबाद मंडी में बहुत ज़्यादा अच्छा माल आता है। ये देखें खूबसूरत बकरियाँ आई होंगी इधर भी। 32,000 इस बकरी के माशाल्लाह खूबसूरत। पिछली बारी तो नहीं थे आगे, ये भी मंडी के अंदर है लेकिन उधर नहीं है। ये नजर आया 35,000 इस बकरी का एक बच्चा इसका। ये देखें खूबसूरत बच्चा इसका। बाहर तो ठंडा ही है, इधर तो जाने चढ़े यार। 45,000 रुपया इस बकरी का रेट है। सॉरी 65,000 रुपया। गब्बन है, 2 से 3 बच्चे देगी और इसका हवाना बड़ी बकरी है, हवाना भी बड़ा है। खूबसूरत बकरी है, ये देखें वाइट आइज में है। 70,000 किसको चाहिए हवाना भी इसका चेक कर। खूबसूरत हवाना बना हुआ है इसका। लंबी बेल वाली बकरी अच्छी बनी हुई है और तैयार है बकरी। ये देखें हवाना चेक कर लें आगे से भी। 6 से 7 दिन ये बकरी शोरे सीने वाली बकरी है। ये 40 की चेक। हमारा चेक करें इसका साइज चेक करें, बहुत बड़ा हुआ है। 65,000 के भैया नंबर भी है अपना, नंबर दसा। 0342 045 42 ये देखें हमारा इन चलाएंगे अगे न। ये देखें खूबसूरत हमारा इसका। हमारा देखे कितना बड़ा है इस बकरी का। चल बोलता नहीं चल हम बार ये भी खूबसूरत बकरी है। 55,000 रुपया इसका भी रेट है। फुल तैयार है ये भी। उनके पास सब गब्बन बकरियाँ हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ, नंबर दे दिया। अगर किसी भाई ने लेनी है तो ज़रूर रब्ता करें इनसे। ये देखें खूबसूरत माल आया हुआ फैसलाबाद मंडी में। इधर कितने पैसे? 40,000 गब्बन है। 40,000 रुपये का गब्बन है। तभी हमारा चेक कर लो। फैसलाबाद में बहुत ज़्यादा आज माल आया है। ये देखें सब की सब गब्बन बकरियाँ। खूबसूरत फैसलाबाद मंडी में खूबसूरत माल आया और बच्चों वाला और गब्बन बकरियाँ ज़्यादा। वीडियो को सब्सक्राइब करते हैं, लाइक शेयर और कमेंट करें अपने दोस्तों के साथ। ये देखें आज फैसलाबाद इंतहाई खूबसूरत माल आया होगा। फैसलाबाद मंडी को भी विजिट करें। ये साहिवाल से अच्छी मंडी है। इधर साहिवाल से ज़्यादा अच्छे जानवर आते हैं।
आप ना खुद मंडी में आकर परचेज करें, किसी से ऑनलाइन जानवर ना लें। मंडी में ही आए, चाहे आपने साहिवाल से जानवर लेना तो साहिवाल मंडी में जाएं, अगर फैसलाबाद मंडी से माल लेना तो फैसलाबाद मंडी में।